जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, हमने ये एक नया चैनल शुरू किया है जिसके ऊपर केवल आयुर्वेद से संबंधित, दवाओं से संबंधित वीडियो ही हम अपलोड करेंगे। तो आज सबसे पहले वीडियो हम बना रहे हैं खांसी जो सबको हो जाती है, और उसमें हम अंग्रेजी दवाओं का प्रयोग करते हैं जिससे साइड इफ़ेक्ट बहुत होते हैं। जहाँ तक हो सके हमें अपने आयुर्वेद से जुड़ना चाहिए और अंग्रेजी दवाओं का त्याग करना चाहिए। तो आज एक ऐसा नुस्खा जो मैंने परंपरागत अपने दादाजी, अपने पिताजी, अपने परदादा से सीखा, और अनेकों बार हमारे पूरे परिवार ने हमेशा जब भी खांसी हुई, और कई बार तो ऐसा हुआ कि दवाई लेने के बाद जो ठीक नहीं हुई, थोड़ी बहुत खराश हो रहती है, लेकिन हम हल्का खांसते रहते हैं और जाने लेते हैं। ऐसे कभी कभी आती रहती है, दिन भर, रात में कभी भी, और वो जाती नहीं है 15 दिन, 20 दिन, महीने तक। तो ऐसी ही खांसी को ठीक करने के लिए, जो मौसमी खांसी हो जाती है, एक बहुत ही सरल सा नुस्खा है। आप सबके यहाँ किक्कर, जिसको टिक्कर भी कहते हैं राजस्थान में, और बबूल भी कह देते हैं, वो किक्कर हमारे यहाँ किक्कर कहते हैं हरियाणा में। उसका पेड़ आप सबके यहाँ होगा देसी किक्कर। 3 तरह की किक्कर हमने देखने में आई हमारे। एक तो विलायती किक्कर जिसको बोलते हैं, जो किसी काम की नहीं होती, बिल्कुल घास की तरह फैलती जाती है और भारी नुकसान करती है। जहाँ इसका ईंधन आप जला सकते हैं, उसमें बेकार कांटे होते हैं, उसको जहाँ तक उसके नष्ट करने का प्रयास करें। और दूसरा है अपनी देसी किक्कर, और तीसरी होती है बिचले मेले की, जिसको काबुली किक्कर भी कहीं कहीं कह देते हैं, लेकिन थोड़ी सी अलग होती है। कुछ लोग उसको देसी किक्कर मान लेते हैं, देसी किक्कर वो होती नहीं है। तो हम आपको दिखा रहे हैं देसी किक्कर। देखिए, आप ऊपर तक देखिए, इसका तना काला होता है। बाकी ये तो अपना सामान्य वृक्ष है, तो सब जगह पाया जाता है, सब जानते हैं देसी किक्कर के बारे में। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसका कोई परहेज नहीं है, किसी भी प्रकार का कोई परहेज आपको नहीं करना है। ना ये कड़वी होती है, ना ये तीखी होती है, ना मीठी होती है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होती है। सामान्य आप जैसे वैसे बैठे बैठे कोई तुन का मुँह में लेते हैं, कोई कागज का टुकड़ा मुँह में लेते हैं नॉर्मली, ठीक इसी प्रकार से आप इसको चबा सकते हैं। इसका प्रयोग कैसे करना मैं आपको बताता हूँ। आपको जब भी ज़रूरत हो, आप पेड़ के पास जाएँ, किक्कर के पेड़ के पास, कोई अपना ऐसा हथियार जिससे इसका छिलका उतर जाए, थोड़ा सा ऐसा लेके जाएंगे, कुल्हाड़ी हो चाहे कुछ भी हो, और पहले जा कर के आप, क्योंकि वृक्षों के अंदर भी आत्मा का निवास होता है, वृक्ष को देवता माना गया हमारे यहाँ, तो आप पहले प्रार्थना करें कि हे वृक्ष देवता, आपकी मुझे ज़रूरत है, और कृपया मैं आपकी थोड़ी सी छाल अपनी खांसी को ठीक करने के लिए लेना चाहता हूँ या चाहती हूँ, तो आप मुझे प्रदान करें, मेरे ऊपर प्रसन्न हो और मेरे रोग का हरण करें। ऐसी प्रार्थना करके तो फिर आपको मैं छील के दिखाता हूँ। ऐसे आप उसको तने को छील लेंगे। ये तना आप छील लेंगे। तने को छीलने के बाद जो तने के अंदर लकड़ी बन गई है उसके, और ये जो काला छिलका है इसके बीच में ऐसा सफ़ेद छिलका निकलेगा, बिल्कुल नरम, बिल्कुल मुलायम, न कड़वा, न मीठा, न खारा, न तीखा, बेस्वाद, जिसको आसानी से खाया जा सकता है। ज़्यादा नहीं, इतना सा आप एक बार उतारे दिन में, और उसी में से 2 बार 3 बार इतना सा फाड़ लें और उसको बड़ी आसानी से चबा लें। उसके कष्ट को अंदर ले जाएं। न ये कड़वा है, न मीठा है, न खारा है, न तीखा है, बेस्वाद होता है, आराम से चबा सकते हैं आप। इसको चबाने दिन में 3 बार 4 बार चबाएं, बिल्कुल इतना थोड़ा थोड़ा सा, कोई परहेज नहीं। आप कुछ भी खाएं, कुछ भी पिएं। ऐसा आप देखेंगे 3 दिन आप इसका प्रयोग करें, दिन में 3 बार, 4 बार, 2 बार, और आप देखेंगे कि आपकी खांसी बिल्कुल धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। किसी की 2 दिन में ठीक हो जाएगी, किसी की 1 दिन में, किसी की 3 दिन में, किसी की 4 दिन में।
लेकिन आपको आराम एक ही दिन में मिल जाएगा और ऐसे आप इसको अंत ले जाएंगे। ज़्यादा सिल जाए तो शाम को इसी को प्रयोग करें दोबारा, तीसरी बार, वरना अपना दोबारा उतार लें। वही प्रार्थना करें और उतारें। आशा करता हूँ मैं कि आपको ये नुस्खा जो है बहुत ही फ़ायदा पहुँचाएगा और आप इसे लाभ उठाएंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी लाभ उठा सकें। इसका कोई परहेज नहीं है, कोई पैसा नहीं है, कोई लागत नहीं है। जय हिंद, वंदे मातरम।